ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਸਕੂਲੋਂ ਆ ਕੇ ਭਲਵਾਨੀ ਕਰਨ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ਾਮੀ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਰੋਜ਼ ਆਉਂਦੇ ਦੰਡ ਲਾ ਕੇ ਰੱਸਾ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਫਿਰ ਪੁੱਛਦਾ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਪਕੜ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਭਲਵਾਨ ਆ ਜੀ। ਨਸ਼ਾ ਦਿਨੋਂ ਦਿਨ ਵੱਧ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਪੀੜ੍ਹੀ ਬਚ ਰਹੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਨਸ਼ਿਆਂ 'ਚ ਨਾ ਲੱਗੇ। ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖੋ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਿੱਖਿਆ ਲਓ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨਸ਼ਾ ਛੱਡ ਸਕੋ, ਕਿ ਸਿੱਧੇ ਰਾਹ ਪਾਓ, ਕਿ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਸੁੱਖ ਦੇ ਸਕੋ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਦੀ ਭਲਵਾਨੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ, ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਖਾੜਾ ਬੰਦ ਰਿਹਾ ਸੀ 10-15 ਸਾਲ, ਅਤੇ ਦਾਅ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਵਿੱਚ ਭਲਵਾਨੀ 'ਚ 364 ਦਾਅ ਹੁੰਦੇ, 399 ਰੋਕਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਇਹ ਕਲਾ ਜੰਗ ਨਕਾਲ ਪੱਟੀ ਦਸਤੀ ਮੁਲਤਾਨੀ ਢਾਕ ਪੁਸਤਕ ਗਹੂਆ ਸਖੀ ਟੰਗ ਤੇਗਾ ਪੌੜੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾਅ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਅਖਾੜੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਦਾਅ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਮਤਲਬ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਊੜੇ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਐੜੇ 'ਤੇ ਆਉਂਦਾ, ਫਿਰ ਈੜੀ 'ਤੇ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਸੱਸਾ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਸਿਖਲਾਈ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਦਿਮਾਗ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਕ ਦਾਅ ਦੱਸਿਆ, ਉਹ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੌਣ ਲੱਗਿਆ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਸਵੇਰੇ ਮਾਰ ਕੇ ਦੱਸੋ। ਸਕਰੋਲ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਓ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਸੌਰਵ ਅਰੋੜਾ। ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਭਲਵਾਨੀ ਦਾ ਅਖਾੜਾ ਦਿਖਾਵਾਂਗਾ, ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜੈ ਬਾਬਾ ਦੀਪੇ ਸ਼ਾਹ ਸਪੋਰਟਸ ਕਲੱਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਖਾੜਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਜਵਾਕ ਹੈ ਬੱਚੇ, ਉਹ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਕੁਸ਼ਤੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ੋਰ ਹੈ ਉਹ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ, ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਆ ਜਿਹੜੇ, ਉਹ ਆਪਣਾ ਜ਼ੋਰ ਅਜਮਾਇਸ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕਰਦੇ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਜਵਾਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ, ਤਕਰੀਬਨ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ 5 ਸਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਵੀ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਜ਼ੋਰ ਅਜਮਾਇਸ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਭਲਵਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਿਖਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜੈ ਬਾਬਾ ਦੀਪੇ ਸ਼ਾਹ ਸਪੋਰਟਸ ਕਲੱਬ ਵੱਲੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਹੈ ਭਲਵਾਨੀ ਸਿਖਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਿਖਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਭਲਵਾਨੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤਰੀਕੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਿਖਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਦੋ ਬੱਚੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਜ਼ੋਰ ਅਜਮਾਇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਰੋਜ਼ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਜ਼ੋਰ ਅਜਮਾਇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਪੋਰਟਸ ਕਲੱਬ ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇਹ ਸਿਖਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਜ਼ੋਰ ਅਜਮਾਇਸ਼, ਭਲਵਾਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਿਖਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੀਆਂ, ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਹੈ ਸਿਖਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਭਲਵਾਨੀ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬੇ ਹੋਏ ਆ, ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਵੱਲ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਆ, ਅਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਜ਼ੋਰ ਅਜਮਾਇਸ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਭਲਵਾਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਿਖਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਭਲਵਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਤਜੁਰਬਾ ਜਿਹੜਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਰੋਜ਼ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 5 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 7 ਵਜੇ ਤੱਕ ਇਸ ਅਖਾੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਭਲਵਾਨੀ ਹੈ ਉਹ ਸਿਖਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਦਾਅ ਪੇਸ਼ ਹੈ ਕਿੱਦਾਂ ਲਗਾਉਣੇ ਨੇ, ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਸਿਖਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਭਲਵਾਨ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਫ੍ਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਭਲਵਾਨੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਣ ਹੈ ਉਹ ਸਿਖਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਾਹਮਣੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਦਾਓ ਪੇਸ਼ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਲਗਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਦੋਵੇਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਜ਼ੋਰ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੀਆਂ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਇੱਕ ਜੈ ਬਾਬਾ ਦੀਪੇ ਸ਼ਾਹ ਸਪੋਰਟਸ ਕਲੱਬ ਵੱਲੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਜਿਹੜਾ, ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਿਖਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੀ ਜਵਾਨੀ ਹੈ ਉਹ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇਸ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਸਿੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਹੈ ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਬੱਚੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਪੋਰਟਸ ਕਲੱਬ ਵੱਲੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿਖਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ 5 ਸਾਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੋਰ ਵੱਡੇ ਬੱਚੇ ਆ ਇੱਥੇ ਭਲਵਾਨੀ ਸਿੱਖਣ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਕਲੱਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ। ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਆ ਜਵਾਕ, ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਵੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਭਲਵਾਨੀ ਸਿੱਖਣ ਆਉਂਦਾ, ਉਹ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਭਲਵਾਨੀ ਸਿੱਖਣ ਆਉਂਦਾ। ਅਤੇ ਹੋਰ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ 5 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਹੈ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦੀ,
तो जिहड़ा इत्थे पहलवानी सिखण लई आंदा है, तो देख सकते हो तस्वीरां दे विच तुहानू तस्वीरां दिखा रहा लुधियाणा दीआं तस्वीरां जिथे कि जय बाबा दीपे शाह स्पोर्ट्स क्लब वालों एक वधिया उपराला जिहड़ा बच्चियां वास्ते कीता जा रहा, काफ़ी सालों तो जिहड़ा कि उपराला चलता नज़र आ रहा, फ्री बच्चों सिखाया जा रहा है, कोई भी फीस है जिहड़ी नहीं लिती जांदी, बच्चों वधिया जिहड़ा कि है कुश्ती दे जिहड़े दाव है वह सिखाए जाते हैं रोज़। और देखो तुसी दंड पेच किदा लगा रहे हैं, छोटे पहलवान ने साडे ये आने वाली जिहड़ी है तस्वीरां दे विच देख सकते हो तुसी लुधियाणा दीआं तस्वीरां, दंड पेच जिहड़े लाए जा रहे हैं पहलवान ने, हुण छोटा जवाक है जिहड़ा वह भी तैयार हो गया तो हुण वह भी दंड पेश करूगा, देख सकते हो तुसी छोटा जिहा बच्चा एक पासे जिहड़े साडी जवानी है वह नशियां दे विच जूझ रही है, तो दूजे पासे छोटे बच्चे है इन्हां तों सिक्ख्या लैनी चाहीदी है कि अपनी जवानी नूं किहड़े पासे लैके जाणा चाहीदा, किहड़े राह च लैके जाणा चाहीदा, इन्हां बच्चियां तों जिहड़े छोटे छोटे बच्चियां तों सिखो, मावां जिहड़ियां ਉਹ रो रही ने उन्हां दे बच्चे नशे करते हैं, तो इन्हां छोटे छोटे जवाकों तो जो सिक्ख्या लैनी इन्हां तों लो कि किवें जिहड़े अपने शरीरां नूं कायम रखना है, शरीरां नूं पालना कि वधिया खुराकां कहिंदे ना वधिया खुराकां काम आउंदियां, देखो तुसी जिहड़ियां खुराकां उही काम आणियां खाधियां होईयां, क्योंकि नशे दे विच जिहड़े बच्चे डुब गए तो उन्हां दा फिर अंत माड़ा ही है, जे तुसी सिक्ख्या लैनी इस बच्चियां तों लो, पहलवानी जिहड़े बच्चे कर रहे ने तस्वीरां ने लुधियाणा दीआं जिथे कि बच्चों वालों पहलवानी जिहड़ी उह सिखी जा रही है, तस्वीरां देख सकते हो तुसी एक पासे जिहड़ा कि रस्से दे उपर दूजे पासे तस्वीर दिखा दिंदा तुहानू, और रस्से दे उपर एक जवाक जिहड़ा चढ़ रहा है, देखो तुसी तस्वीरां ने लुधियाणे दीआं उह देखो तुसी किड्डी उपर जवाक जिहड़ा रस्सा फड़ के जिहड़ा उपर चढ़ गया, इह तस्वीर जिहड़ी तुसी देखो किन्नी सोहनी तस्वीर लग रही है, एक छोटा जिहा बच्चा है जिहड़ा स्कूल च पढ़ता है तो शाम नूं इत्थे आके वधिया सिक्ख्या लैंदा है, पहलवानी सिखदा है, तस्वीरां दे विच देखो तुसी जिहड़े जिहड़ी साडी जवानी नशियां दे विच लगी हुई है उहनां नूं इस बच्चियां तों सिक्ख्या लैनी चाहीदी है कि अपने शरीरां नूं किधरले पासे लैके जाणा है, देख सकदे हो तुसी लुधियाणा दीआं तस्वीरां जिथे कि छोटे छोटे बच्चे इत्थे जिहड़ी है जय बाबा दीपे शाह स्पोर्ट्स वालों पहलवानी जिहड़ी है सिखण आंदे ने, लुधियाणा दीआं तस्वीरां देख सकते हो तुसी, इत्थे जिहड़े बच्चे है जिहड़े पहलवानी सिखण आंदे उहनां नाल गलबात भी करांगे कि वह की कहिंदे ने, बेटा इत्थे की सिखण आंदे हो, की नाम की है तुहाडा? दानिश पहलवान, आपां सवेरे स्कूले जांदे आ गुरु नानक खालसा स्कूल, इत्थे आपां स्कूलों आके पहलवानी करन आने शामी, ते इत्थे सानूं बहुत वधिया लगदा है, आपां रोज आने आ। रोज आंदे हो? ते किन्ने किन्ने बच्चे आंदे तुहाडे नाल होर? 10-12 आ जांदे आ, कोई आंदा है, किन्ने जणे बंद करदे आ कर आना, ते किन्ने जणे आ जांदे, कदी कदार आंदे आ, कदी कदी आंदे। अच्छा, तुसी रोज आंदे हो? हां जी। अच्छा, ते जदों इत्थे आंदे हो फिर किद्दां दा लगदा, वधिया लगदा इत्थे आना? जी वधिया लगदा, इत्थे बहुत आके वधिया लगदा। हां जी। काफ़ी सारे बच्चे है जिहड़े इत्थों जिहड़ा कि पहलवानी सिख रहे ने, चाहे वह सरकारी स्कूल दे होण चाहे वह प्राइवेट स्कूल दे होण, पहले बच्चे है सवेरे पढ़ते ने अपना जिहड़ा होमवर्क मिलिया हुंदा वह करते ने, उस तो बाद जिहड़ा कि खेडण दा टाइम है वह जिहड़ा कि सिखण आउंदे ने, इत्थे पहलवानी सिखी जाती है, बच्चे तुहानूं दिखा दिंदा आ बच्चे खड़े है सारे जिहड़े आ पहलवान है, आ देखो तुसी छोटा जिहा पहलवान भी इहदे विच जिहड़ा वह भी पहलवानी सिखण आउंदा है, बच्चे है कहिंदे ने बच्चे रब दा रूप हुंदे, इह रब दा रूप ने, जिहड़े जो नौजवान है जिहड़े नशा करदे है इहनां नूं देखो ते इहनां तों कुछ सिखो कि जिंदगी है उह जिहड़ी किद्दां जिउणी है, गल्लबात करांगे की बेटा की नाम है तेरा? मेरा नाम शिव। शिव? हां जी। की इत्थे की करन आंदे हो? असीं इत्थे पहलवानी करन सिखण आंदे आ जी, ते जदों आपां आंदे आ पानी पूनी पा के दंड ला के रस्सा चढ़ के फिर पुछदा की करदे आ, उस तो बाद आपां फिर साडी पकड़ करवांदे आ, उस तो बाद असीं पहलवान आ जी, सानूं बहुत वधिया लगदा। वधिया लगदा? किन्ने किन्ने पहलवान आ तुहाडे नाल? किन्ने? असीं आगे 10-12 बजणे। 10-12? हां जी। जदों तुसीं स्कूले जांदे हो स्कूल दे जिहड़े तुहाडे फ्रेंड है उहनां दे नाल बहिंदे हो, उहनां नूं दसदे हो कि मैं पहलवानी करदा?
हाँ जी हाँ जी। फिर वो की कहंदे तुहानू? ओ कहंदे मैं स्कूल पढ़ना चाहना ते ट्यूशन लगदा मैं तां नहीं आंदा। अच्छा, तुहानू किद्दां दा लगदा जदों तुसीं इत्थे आंदे हो, किद्दां दा वधिया लगदा कि नहीं? सानू बहुत वधिया लगदा जी। हाँ जी, जिहड़े इत्थे दे कोच है तुहानू सिखांदे है ते घर दे तुहाडे कॉम्प्रोमाइज़ करदे कि हाँ जाया करो पहलवानी, वधिया चीज़ है सीखनी चाहिए? हाँ जी कहंदे आ जी। घर च कौन कौन है? मम्मी पापा भैन भरा। छोटा भरा है, दोनों भरा जिहड़े पहलवानी सिखण आंदे है, बड़ी वधिया गल है। ये कहिंदे ने अच्छी तस्वीर है ये, एक जदों इस तस्वीर नूं जिहड़ा की है होर भी वधिया करो, होर भी बच्चों को अपने सिक्ख्या दो, इदा की भलवानी सिखानी चाहिए है। जिहड़े इत्थे दे भलवान है वह सिखाते हैं भलवानी, उन्होंने गलबात करते। पर जी भाजी छोटे छोटे बच्चे आते हैं, किदां दा महसूस हुंदा जो छोटे छोटे बच्चे आ गए भलवानी सीखते हैं? भाजी इन्हां नाल देख के मन तसली हुंदी है, सुकून मिलता कि आ जदों आते अखाड़े आके कि दिलों आते, इन्हां देख के मन में शांति मिलती है। क्योंकि असं भी इन्हें जिडे ही जो असं अखाड़े जाना शुरू किया कि बहुत वधिया लगता कि साढ़े भी जवाहर नगर कैंप जिथे नशा दिनों दिन वध रहा कि उत्थों पीढ़ी बच रही है, असी बचाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आने वाली पीढ़ी नशे च ना लगे। भाजी जिवें तुसीं नशे की गल की, एक पासे जिहड़े नौजवान है वह नशे के दलदल दे विच फसदे नज़र आ रहे हैं, तो एक पासे अपने छोटे छोटे जवाक जिहड़े आने वाला भविष्य अपने देश का वह भलवानी दे विच पै रहे हैं, जिहड़े लोग इदां दा काम करते हैं नशा करते हैं उन्होंने की बच्चे जिहड़े की मैसेज जांदा इस चीज़? भाई जिहड़े बच्चे नशे करते जिहड़े बंदे अजकल मुंडे नौजवान नशा करते हैं, असी तां उन्हां नूं आही कहांगे जिस टाइम साडे अखाड़े दा टाइम हुंदा इत्थे आ के बच्चों नूं देखो, इन्हां को शिक्षा लो कि तुसीं भी नशा छड्ड सको, कि सीधे राह पाओ, कि अपने माँ प्यो नूं सुख दे सको। ते जिहड़ी है तुहाडी सोसाइटी है इह किन्ना समां हो गया इहनूं चलदे नूं, ते किन्ने कु बच्चे जिहड़े रैगूलर आउंदे, कोई फीस भी लिती जांदी है? साडी सोसाइटी नूं लगभग 7 तों 8 साल हो गए आ बाबा दिप्पे शाह स्पोर्ट्स क्लब नूं, जिहदे विच असीं 5 तों 6 कुश्ती दंगल भी कराते आ। उस तो बाद इत्थे असीं बच्चों कोई फीस नहीं लेंदे, बस बच्चों आ कहने तुसीं दिलों आना कि तुहानूं कोई चीज़ की हैल्प साडी सोसाइटी करूगी। हाँ जी, बच्चों जे भलवानी तां मन्नी जांदे, कहिंदे ना वधिया खुराक भी होनी चाहीदी, इहदे लई कुछ बच्चों नूं खाण पीण लई कुछ सिस्टम इदां दा होवे? भाजी साडी सोसाइटी वालों बच्चों नूं कदी कदी जिदा महीने च 1-2 बार देसी घ्यो दिता जाता, छोटिया छोटिया पैकिंगां करके जिदा 10-10 किलो की होगी, किलो किलो की होगी, जिहड़े साडी सोसाइटी दे मैंबर आ। उस तो इलावा असं रोज़ बच्चों बदामों का रगड़ा पिलाने, जिन्हां नाल गर्मी के अंदर लीवर के गर्मी नहीं पैंदी, नाले शरीर तंदुरुस्त रहिंदा। तुहानू मैं तस्वीर भी दिखा दिंदा, वह जिहड़ा इन्हां ने दस्सिया कि बदामों का रगड़ा जिहड़ा कि वह बच्चों पिया जा रहा वह तैयार हुंदा नज़र आ रहा। तस्वीर तुहानू दिखा दिंदा, देखो घोटने ना उन्हें घोटिया जा रहा, ये जिहड़े आ बदाम पा दिते गए ने वह घोटे जा रहे हैं। भाजी की ये पाया गया? भाजी इस पाया जाता चार मगज हो गए, सौंफ हो गई, छोटी इलाची हो गई, जो कसकस हो गई, जो सारे पा दी दा जी। फिर खर्चा कितना को आ जाता है? खर्चा देखो जी सारे संजोग देंदे अपने मुंडे रल मिल के सपोर्ट दे, असी आपे रल मिल के करते हैं, असी किसी अगे आस नहीं रखते, बस बजरंग बली देंदे असी कर दें, जिन्ने भी है कर दें जी। बच्चे पींदे आ जान आ जांदी, मतलब बदाम रोग आ जिहड़े बदाम रोग बन जांदा, ताकत आ जांदी शरीर च, गर्मी सारी कढ दिंदा, ऐन शरीर नूं लगदा ठंड पांदा, पूरी ताकत पूरी आंदी आ नाल, बहुत वधिया चीज़ है जी। बदाम बदाम तो अलावा होर कि चीज़ा पैंती है? बस है जी जो मर्जी पा लो जी अपनी ऐसे जेब की, जो सरदा ही पा दें जी, जिन्ना को होंगे ही कर दें। रोज़ कि गिलास बन जाए? अरे जी यानी कि साढ़े 5 जग बदाम ला जाते हैं, गिलास बन ही आते हैं 15-20 गिला लो, हाँ जी पौनी बाल्टी बन जाती है। देखो तुम तस्वीर के बदम है जोड़े है बदम ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਰਗੜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪਿਆਇਆ ਜਾਊਗਾ ਇਹਦੇ 'ਤੇ 15-20 ਗਲਾਸ ਆ ਜਿਹੜੇ ਰੋਜ਼ ਰੂਟੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਥੋਂ ਬਣਦੇ ਨੇ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੀਆਂ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਜੈ ਬਾਬਾ ਦੀਪੇ ਸ਼ਾਹ ਕਲੱਬ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇੱਥੇ
कुश्ती जी कराई जाती है, पहलवानी कराई जाती है। तस्वीर तुम दिखा रहे हैं लुधियाना दस्वीर जिथे कि अज पहलवानी जी बच्चों कराई जा रही है। एक होर पहलवान जी ने उन्होंने भी गलबात करा कि उन्होंने की कहना ये कदों तो ये शुरू हुई पहलवानी सिखाणी? सानू 40 साल हो गए जो पहलवानी करते हैं जी, तो 58 साल अपनी उम्र है। तो असी शुरू की पहलवानी करते रहे, थोड़े दिन खाड़ा बंद रहा 10-15 साल, तो दा भी होंगे पहलवानी 364 दा होंगे, 399 रोका होंगी है। तो सारे खाड़े वाले दा नहीं आते, मतलब हर चीज़ एक कला जंग नकाल पट्टी दस्ती मुल्तानी ढाक पुस्तक गहुआ सखी टंग तेगा पौड़ी इदा दा होंगे। असी बच्चों को सिखलाई दें, ये बच्चा जिन्हें चश्मे भी चलो लगे होंगे छोटी उम्र, अखा की रोशनी बहुत ज़्यादा बढ़ती है पहलवानी करने, शरीर भी तंदुरुस्त रहिंदा, तो हर चीज़ अपना शरीर भी कोई बीमारी लगन का चश्मा ज़्यादा अखा रोशनी ज़्यादा बढ़ती। जो गल की जाए पहलवानी की तो दा है बड़े तरीके लाने पैंदे कि सट पीट ना लग जाए, बच्चों को किदां सिखाया जाता? वो रोक भी होंगी है जी दा की, जिमें कला जंग की रोक है हर दा की, जिमें दसिया मैं 364 दा 399 रोक भी हैं, वो दा की रोक भी हैगी है। जिमें पट्टी पहने उन्हें रोकना है, उतों बच्चा अगू ही सिखलाई दें, उतों बच जाता बच्चा, वो रोक भी होंगे दा की, जो दा मार दो रोक भी बनी है। ये गामा पहलवान लाहौर के जिन्होंने स्टार्टिंग की पहलवानी, उन्होंने 364 दा आते, 399 लोग उन्होंने आदि से, इतने जिन्हें भी साढ़े खाड़े वाले सारे खाड़े में किसी 364 दा नहीं आते। हम बच्चे जिदा हम पहलवानी सीख आते हैं, जे गल की जाए तो किन्ने कु टाइम लग जाता कि सीख जाते हैं बच्चे? स्टार्टिंग हो जाती जी हौली हौली होंगी है, जिमें उड़ा उड़ा पढ़ाने बच्चे, उड़े तो स्टार्ट हो जाता, फिर ऐड़े पर आता, फिर ईड़ी पर आ जाता, फिर सस्सा भी आ जाता। तो ये सिखलाई है, अपना अपना दिमाग है थोड़ा जहा, तो उस हिसाब ना ही अज एक दस्या वो फिर कहने रात को सौन लगे याद करके सवेरे मार के दसो, फिर नहीं तो फिर दूजा दा ही फिर बाद दसते हैं। जी अखाड़े की टाइम की है, बच्चे किन्ने बजे आते हैं, किन्ने बजे के वापस चल जाते घर? ये साढ़े 1.5 घंटा इतने लग जाता जी, बच्चों सिखलाई देंगे। अच्छा जी, ये अपने स्कूल भी पढ़ते हैं, 5 बजे आने हैं, 5 बजे आ जाते हैं, अपने खाड़े खुड़े की सफाई सफूई करते हैं, हर चीज़ की सफाई सफूई करके फिर खाड़े पानी पा के चालू करते खाड़ा। बाकी 7 बजन की कोई नहीं गल होंगी, रोक भी बनी है, जिमें हम तुम मार्ग दस दिना एक, तो उन्होंने रोक भी करेगा वो, मैं दा सिखलाई दस दिना 2-4 दा मार मार के बच्चों भी, दा इदा होंगे, दा इदा होंगे, इदा तुसी देखो बच्चे जिहड़े दा ला रहे ने, तो कहा जा रहा है कि इहदा दी जिहड़ी रोक भी होंदी है कि तां कि किसी नूं सट पेट ना लगे। लुधियाने दीआं तस्वीरां जिथे कि लुधियाने दे विच जिहड़ा कि है जय बाबा दीपे शाह स्पोर्ट्स क्लब वल्लों पहलवानी है जिहड़ी बच्चों नूं सिखाई जांदी है, तस्वीरां ने तुहाडे सामने जिथे कि छोटे छोटे बच्चे जिहड़े है वह पहलवानी सीखण लई आंदे है। तस्वीर ने तुहाडे सामने लुधियाना दीआं तस्वीर जिथे कि पहलवानी सीखने लई बच्चे आते हैं, तो कहा जा रहा है कि बच्चों वधिया पहलवानी है जिहड़ी सिखाई जा रही है, बच्चों नूं खाण पीण लई दी है जिहड़ा कि दस्या जा रहा है कि देसी घिओ भी दिते जांदे ने, जिवें कि क्लब के जिहड़े मैंबर है उन्होंने दस्या है। तो जुड़े रहो सक्रोल पंजाब दे नाल, कैमरामैन विक्की शर्मा दे नाल सौरव अरोड़ा रिपोर्ट, धन्यवाद।